जब सियारों ने की मनमानी तब शेरों की साफ मरी नानी। वाँ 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 वाँ। जब सियारों ने की मनमानी तब शेरों की साफ मरी नानी, तब शेर सब ऐसे भागे जैसे कुतिया भाई। हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से नए वीडियो में स्वागत है। दादाजी से फिर से मुलाकात कराएंगे और देखते हैं इनके पास कुछ मजेदार बचा है या नहीं। अगर बचा होगा तो आप लोगों को भी सुनवाएंगे और हम भी सुनेंगे और मजा लेंगे। दादाजी कुछ और है मजेदार अपने पास कहानी वहानी? कहानी तो बहुत मजेदार है, तो सुनाओ भी आज कुछ और। अगर मजा आ जाए कोई मजेदार कहानी सुना दो आज। हाँ, उम्मीद तो यह लेके मजेदार कुछ मिल जाए तो आज आपको सुनाता हूँ मैं। सुनाओ सुनाओ खड़काओ। सुने शेर और सियार की कहानी। सियार और शेर की ना? हाँ। सुने शेर और सियार की कहानी, महाकाल दादाजी की जुबानी। जुबानी शेर और सियार ने जंगल में कीन्हा घमसान, बाकी कोई रण क्षेत्र नहीं। सियार वीर जहां लड़े नहीं। बाकी कोई रण क्षेत्र नहीं, सियार वीर जहां लड़े नहीं। बतलाओ कौन सा जंगल जहां सियारों के गड्ढे खुदे नहीं। बतलाओ कौन सा जंगल जहां सियार वीर लड़े नहीं। बतलाओ कौन सा जंगल जहां सियारों के गड्ढे खुदे नहीं। हाँ सब हर जगह खुदे रात। बनवाए महल। बनवाए बिल किले नहीं। अच्छा। और शासन में सिर मोर रहे। शासन में सिर मोर रहे, भारत स्वदेशी अड़े नहीं। शासन में सिर मोर रहे, भारत स्वदेशी अड़े नहीं। वो अड़ते अड़ते अड़े कभी तो खेदे गड्ढे तक बचे नहीं। अड़ते अड़ते अड़े कभी तो खेदे गड्ढे तक बचे नहीं। जंगल में एक बार शेर और सियार का झगड़ा था। शेर का दल सियार दल से पाया जाता तगड़ा था। सारे जंगल में गदर मची थी। क्या मची थी? गदर। गदर मची थी सारे जंगल में, गदर मची थी। व्याकुल थे सब शेर सियारी। ऐसे कठिन समय में काम था सियार वीरों का। ऐसे कठिन समय में काम था सियार वीरों का, तब चटका लठ सियारों का। अब चीतों की चकमक भूली और शेरों की गर्दन फूली। चीतों की चकमक भूली और शेरों की गर्दन फूली। जब सियारों ने की मनमानी तब शेरों की साफ मरी नानी। वाह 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 वाह। जब सियारों ने की मनमानी तब शेरों की साफ मरी नानी। तब शेर सब ऐसे भागे। तब शेर सब ऐसे भागे, कैसे भागे? जैसे कुतिया बई नानी। वाह वाह। दोस्तों अगर दादा की कहानी में मजा आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर ज्यादा मजा आया हो तो सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों।